भील बेरी राजस्थान का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है। इसकी ऊंचाई 182 फीट। हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल राधा देवासी। आज हम लोग जा रहे हैं भील बेरी, जो कि एक आमली घाट के बीच में। कभी सोचा नहीं था कि राजस्थान में भी ऐसी जगह हो सकती है। सबसे पहले यहाँ एंट्री करने से पहले एंट्री टिकट लेनी होती है, जो पर पर्सन के हिसाब से अलग है। बाइक और 4 व्हीलर के एंट्री चार्जेस अलग से लगते हैं। यहाँ से हमारा सफ़र स्टार्ट होता है, जो कि है 6 किलोमीटर का। 6 में से 5 किलोमीटर हमें गाड़ी ड्रॉप करती है और 1 किलोमीटर का सफ़र हमें खुद ट्रैक करना होता है। इसी बीच घना जंगल, हरे भरे पेड़ पौधे, लताएं, चहकते पक्षियों की आवाज़, कल कल बहते पानी की आवाज़ मन को एक अलग ही सुकून देती है। इतनी मेहनत करने के बाद जो व्यू मिलता है वो मन को शांति प्रदान करने वाला है।